ये अब ट्रक के टायर बना रहे हैं। ये देखिए बहुत मेहनत लगती है, बहुत हार्ड वर्क करते हैं ये भाई और बहुत बढ़िया क्रिएटर है। ये देखिए कैसे टायर बना रहे हैं, ग्राइंडर से इनको खींच रहे हैं, बिल्कुल एज इट इज़ वैसे के वैसे ये बना देते हैं चीज़ों को। ये एक छोटी दुनिया दिखा देते हैं लोगों को। बहुत अच्छा काम करते हैं, बहुत हार्ड वर्क करते हैं। प्लीज़ इनके चैनल को सपोर्ट करिए।